بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة الفرقان وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ نے سورة الفرقان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت ایک بیان کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے شکایت کریں گے کہ اے میرے رب، میری اس قوم نے اس قرآن کو مہجور و متروک بنایا ہوا تھا. اس کے بارے میں دو آ رہے ہیں مفسرین کی کہ یہاں پر قوم سے مراد وہ کافر لوگ ہیں. ایک رائے یہ بھی ہے کہ قرآن مجید کو نہ پڑھنا اور اس پر عمل نہ کرنا، یہ بھی اس حکم میں شامل ہے کہ اس وقت شکایت کریں گے اللہ تعالیٰ سے قیامت کے دن کہ میری اس قوم نے اس قرآن کو مہجور و متروک چھوڑا ہوا. اور بڑے خوبصورت الفاظ ہیں قرآن مجید کے، ورب پڑھیں گے تو اس وقت آپ کے سامنے بات کلیئر ہوگی. اتخذ یتخذو پکڑنا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، بنانا کے معنی میں، یعنی ایسا پکڑنا جو چھوڑا ہوا بھی ہو. تو عجیب سی کیفیت ہے، یعنی اگر ہم جائزہ لیں تو یہ الفاظ ہم پر بھی فٹ آتے ہیں. کل جو ہم نے حدیث آپ سے سن کی یہاں پر دیکھی تھی کہ القرآن حجت لکا او علیکا، قرآن یا تو تمہارے حق میں سفارش کرے گا یا پھر تمہارے خلاف گواہی دے گا. تو قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ پڑھنے کی، اس کی باقاعدہ تلاوت کرنے کی، اسے سمجھنے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. جملہ اسمیہ میں کل ہم نے تاکید پیدا کرنے کا مفہوم سیکھا تھا، اور جملہ اسمیہ میں جب آپ تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں تو جملہ اسمیہ کے شروع میں حرف انا کا استعمال کیا جاتا ہے جس کے معنی یقیناً اور بے شک ہوتے ہیں. حرف انا کے جملہ اسمیہ کے شروع میں آنے سے جملہ اسمیہ کی خبر کو کچھ نہیں ہوتا، جملہ اسمیہ کا مبتدا جو ہے وہ حالت نصب میں چلا جاتا ہے. اور پھر ایک اسلوب ہم نے اسے پڑھ کر سیکھا تھا کہ اگر آپ تاکید کو ڈبل کرنا چاہتے ہیں، مزید تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو جملہ اسمیہ کی خبر پر آپ لام تاکید داخل کر سکتے ہیں، ایک اسے زور جو ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے. جیسے کہ ایگزامپل میں آپ کو یہ سامنے رکھتا ہوں، آپ نے سورۃ العادیات پڑھنی شروع کی، اس کی ابتدائی آیات آپ کے سامنے آتی ہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعادیات ضبحاً فالموریات قدحاً فالمغیرات صبحاً فأثرن به نقعاً فوسطن به جمعاً. قسم ہے تیز دوڑنے والے گھوڑوں کی، مراد پھر یہاں پر مفسرین نے گھوڑے لیے. اب وہ قسم کس بات پہ کھائی گئی ہے کہ ان الانسان لربہ لکنود. آپ ان الفاظ کو اب سامنے دیکھیں تو بالکل کلیئر ہو جائے گا آپ کے سامنے انا اور لام تاکید کا اثر. ان الانسان لربہ لکنودن، آپ دیکھیں غور کریں کہ انا آ گیا تو فوری طور پہ آپ کے ذہن میں یہ ٹاپک آ گیا. اس کے بعد آپ دیکھیں اس کا اسم جو ہے، اگر تو مبتدا شروع میں ہی ہے جو اپنی نارمل جگہ پہ ہے تو آپ کو حالت نصب ملے گا، اگر کہیں مؤخر کر دیا گیا تو وہ آپ کو آگے ڈھونڈنا پڑے گا. الانسانہ حالت نصب میں آیا انہ کی وجہ سے، ٹھیک ہے. یعنی نارمل جملہ اگر میں آپ سے کہوں کہ اس میں بالکل سادہ ترین جملہ تھا وہ کیا تھا، الانسانو
कनूदुन, सिर्फ मुब्तदा और ख़बर को सामने रखते हुए कि इंसान बहुत नाशुक्र है, कनूदुन। अब ये बहुत का लफ्ज़ मैंने क्यों इस्तेमाल किया, इसलिए कि अरबी ज़ुबान में वज़न ऐसे हैं जिसमें ये मफहूम खुद ब खुद होता है। मसलन इस वज़न पे अगर मैं आपके सामने कुछ अल्फाज रखूँ तो आप बिल्कुल इस बात को समझेंगे। देखिए, हम कहते हैं अल्लाह गफूरुन, अल्लाह बहुत बख्शने वाला है, सिर्फ बख्शने वाला नहीं है, बहुत ज़्यादा बख्शने वाला, गफूरुन। सबूरुन, बहुत सब्र करने वाला, अल्लाह की सिफत है। यानी जितना जो कुछ जितनी नाफरमानी हम करते हैं अल्लाह ताला की, लेकिन अल्लाह ताला रुका रहता है, हमें पकड़ता नहीं है। इसी तरह इसी वजह में देखें गफूरुन, सबूरुन। इधर आए, कफूरुन भी एक नाशुक्रे के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है, कफूरुन। फिर कनूदुन, फिर शैतान के लिए कुरान ने लफ्ज इस्तेमाल किया गरूरुन, गैन की जबर के साथ। एक होता है गुरूर, गैन की पेश के साथ, उसके माने होते हैं धोखे के। उससे फिर गरूरुन, बहुत ज्यादा धोखा देने वाला, कनूदुन बहुत नाशुक्रा, कफूरुन बहुत नाशुक्रा, नाशुक्री करने वाला, सबूरुन बहुत सब्र करने वाला, गफूरुन बहुत ज़्यादा बख्शने वाला। तो एक वज़न निकलता है, वज़न क्या निकलता है अगर आप थोड़ा सा गौर करें, फ़ऊलुन। अरबी ज़ुबान में फ़ऊलुन का वज़न जो है ये इसमें मुबालगा पाया जाता है, यानी बहुत ज़्यादा का मफहूम मिलता है। तो अल इंसानु कनूदु, इंसान बहुत नाशुक्र है। ठीक है, सादा जुमला था आपका। इसके शुरू में आप इन्ना दाखिल करें तो पिछली सारी बातें आपके जहन में हैं। हमजतुल वसल है, माकबल मिलाकर पढ़ा जाएगा तो लिखने में रहेगा, अलिफ की सूरत में पढ़ने में नहीं आएगा। और इन्ना का असर क्या होगा, मुब्तदा हालत नसब में चला जाएगा। इन्नल इंसाना कनूदुन, यकीनन इंसान बहुत नाशुक्र है। अब ताकीद रबल करना चाहते हैं तो खबर पर लामे ताकीद दाखिल करते हैं, इन्नल इंसाना लकनूदुन। अब आप अंदाज़ा करें कि इसका तर्जुमा क्या बनेगा, यानी कनूदुन में पहले बहुत ज़्यादा का मफहूम है, फिर उस पर इन्ना के साथ ताकीद की गई, फिर लामे ताकीद भी दाखिल किया गया। ठीक है, तो ये ताकीद कहाँ तक पहुँचती है, आपको ये उसलूब भी बता सकता है कि इन्नल इंसाना लकनूदुन, लेकिन किसका, लिरब्बिही, अपने रब का। यकीनन इंसान अपने रब का बहुत ही नाशुक्र है। इस किस्म का तर्जुमा जो है वो आपको करना पड़ेगा उन सारे असालीब को जहन में रखते हुए कि इन्ना भी दाखिल है, फ़ऊलुन का वज़न भी है, लामे ताकीद भी इस्तेमाल किया गया। अब ये देखें फिर अगले अल्फाज जो हैं वो भी आपको इन्ना और लामे ताकीद के साथ ही मिलेंगे, वह इन्ना हू अला ज़ालिका लशहीदुन। हुआ शहीदुन, सादा जुमला, वो गवाह है, हुआ शहीदुन, उसमें इजाफा करते जाएं, बेस पकड़ें आप। इसलिए हमने शुरू बेस से किया है कि जुमला इस्मिया की बेस आपके सामने आ जाए, मुब्तदा खबर, उसके बाद उसे फैलाते जाएं। हुआ शहीदुन, वो गवाह है। इन्ना हुआ, हु में चेंज हो गया, इन्ना हु, शहीदुन पर लामे ताकीद दाखिल कर दे खबर पे, इन्ना हु ल शहीदुन, वो गवाह है किस पर, अला जालिका, इस पर, यानी अपने नाशुक्र होने पर। व इन्ना हु अला जालिका ल शहीद, और बेशक वो उस पर गवाह भी है। फिर अगला उसलूब, अगली आयत, व इन्ना हु وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ,
हुआ शदीदुन, वो सख्त है, शदीद है, किसके लिए? ली हुब्बिल खैरी। अब यहां पर लामे जा रहा है, यहां पर लामे जा रहा है, क्योंकि आपको पता चल रहा है कि इस्म जाहिर पर दाखिल हुआ है और जेर वाला है, दूसरी बात यह कि हालत जर में जा रहा है उसकी वजह से। इस्म ली हुब्बिल खैरी, माल की मोहब्बत के लिए, माल की मोहब्बत का। वह इन्नहु ली हुब्बिल खैरी लशदीदुन, और माल की मोहब्बत का तो बड़ा सख्त, उसमें माल की मोहब्बत तो बहुत शिद्दत से पाई जाती है। और बिल्कुल आपके सामने एग्जांपल, आपको हदीस भी मैंने सुनाई थी। तो अब इस उसलूब को आप सामने रखें, तो मैं बता रहा था कस्में पहले खाई गई और मिसाल के तौर पे घोड़ों को बयान किया गया मुफस्सिरीन की, इसमें इजमा है मुफस्सिरीन का कि यहाँ पर मुराद घोड़े हैं। देखिए कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातब कौन थे? अरब। अब जाहिर बात है अरब को बात समझानी थी, तो मिसालें उन्हें उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी से ही, जो उनके मुशाहदे की चीज़ें उनसे ही लाई जाएंगी ना। अब अरब क्या करते थे? दो काम थे उनके, या तो उनका पेशा तिजारत था या फिर गारतगरी, लूटमार। अब जब वो तिजारत करते थे तो तिजारत के लिए क्या जानवर इस्तेमाल करते थे? ऊँट। ऊँट पर उन्हें तिजारत के लिए निकलना, सामान लेकर जाना है। अब ऊँट पर वो सवार हैं, अब सफ़र कर रहे हैं, तो सफ़र उन्होंने कहाँ करना है? उसी रेगिस्तान में, उसी पथरीली ज़मीन पर। अब ज़मीन पर वो चल रहे हैं, ऊँट पर बैठे हैं, ऊपर उनके आसमान हैं, दाएँ बाएँ उनके पहाड़ हैं। तो अल्लाह ताला उन्हें अपनी कुदरत की निशानियां दिखाते हुए कहते हैं कि अफला यंज़ुरूना इलल इबली कैफ़ा खुलिकत, क्या ये ऊँटों को नहीं देखते कि हमने कैसे उन्हें तख्लीक किया? व इलस समाई कैफ़ा रुफ़ियत, आसमान को नहीं देखते कि हमने कैसा उसे बुलंद किया? व इलल जिबाली कैफ़ा नुसिबत, और पहाड़ों को नहीं देखते कि हमने कैसे उन्हें गाड़ा? व इलल अर्दी कैफ़ा सुतिहत, और ज़मीन को नहीं देखते कि हमने कैसे उसको फैला दिया? अब आज का जो जदीद जहन है, अब ये उसकी मज़ीद गहराइयों में जाएगा, आसमान पर उस पर गौर व फिक्र, ज़मीन गौर व फिक्र, पहाड़ों के हवाले से गौर व फिक्र, ऊँट उसकी पूरी आप कह लें कि फिज़िकली उसे उसका एनालिसिस करेगा कि क्या क्या इसमें फ़ायदे, वरना अरब के सामने तो ये सादा सादा बातें थी। अब दूसरा उनका जो है वो पेशा क्या था? गारतगरी, लूट मार करनी। अब लूट मार के लिए वो ऊँट इस्तेमाल नहीं करते थे ज़ाहिर, उसके लिए क्या इस्तेमाल किया जाता था? घोड़े। वल आदि आदि दबन, कसम है सरपट, हाँफते हुए दौड़ते हुए घोड़ों की। फल मूरियाती कधन, फिर वो घोड़े जब दौड़ते हैं तो ज़ाहिर पथली ज़मीन पर उन्हें दौड़ना है, तो उनकी उनके सुमों से जो चिंगारियाँ निकलेंगी आग उड़ाते हुए। फल मूरियाती कधन, फल मुहिर आती सुबहन, अब वो उन्होंने गारतगरी करने के लिए वक़्त कौन सा सिलेक्ट करना है? सुबह का वक़्त, बिल्कुल वही वक़्त जो हमारी नमाज का वक़्त होता है। उस वक्त इंसान सारी रात भी जागता रहे लेकिन उस वक्त इंसान को नींद आ ही जाती है। तो फल मुहिर आते सुबहन, फिर उसके बाद आगे वाले भी जो हैं ज़ाहिर है वो बेबस नहीं है, वो भी आखिर रजिस्ट करेंगे। अब उस ग्रोह में घुस जाना उन घोड़ों समेत, आगे से उन्हें मुज़ाहमत है तीरों की, नेज़ों की, तलवारों की। तो फवसत ना भी ही जमान, फिर वो घुस जाते हैं किसी ग्रोह में। अब घोड़ा जो है उस लड़ाई में वो भी मारा जाता है। अब घोड़ा क्या करे, उसको चाहिए कि वो देखे कि आगे अब तीर हैं, नेज़े, उस तलवारें नज़र नहीं आ रही उसे, अब वहाँ पर वो रुक जाए कि नहीं जी आगे मेरा काम नहीं है, मेरा काम यहाँ तक पहुँचाना था। तो घोड़ा क्या करता है, वो अपने मालिक के इशारे पर, अपने मालिक के हुक्म पर उस ग्रोह में जा घुसता है और घोड़े भी मरते हैं। अब घोड़ों की उनसे ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है, लेकिन घोड़ा क्या कर रहा है, ये क्यों कर रहा है? वो अपने मालिक के हुक्म को पूरा करने के लिए। तुम शर्म करो, तुम तो इंसान हो। एक जानवर अपने मालिक के हुक्म के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार है। इन्नल इंसाना ली रब्बी ही लकनूद, यकीन इंसान तो अपने रब का बड़ा ही नाशुक्र है। वो जानवर सिर्फ इस वजह से कि उसका मालिक उसे खाने को देता है, उसे पीने को देता है, उसे सर्दी गर्मी से बचाता है, उसकी हिफाजत करता है, तो वो उस एहसान के शुक्र के तौर पर अपनी जान तक की बाजी मालिक के इशारे पर लगा देता है। इंसान का क्या हाल, फिर वो इस बात पे गवाह भी है। मैं आप अगर जायज़ा लें तो हम सब जानते हैं कि हम कितने नाशुक्र हैं, उसकी कितनी नेमतों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन शुक्र के तौर पे क्या करते हैं।
फिर वो जो माल की मोहब्बत उस पर लगे हुए। अफला आलमो इजा बोसरा माफिल कबूर, तो क्या वो जानता नहीं कि जब कब्रें तलपट कर दी जाएंगी, वह हुस्सिला माफिस सुदूर, और जो सीनों में है वो जाहिर कर दिया जाएगा। इन्ना रब्बहुम, अब देखें फिर इन्ना को, अब इसको सुने और महसूस करें कि कहां पर इन्ना का असर आ रहा है। वह इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमा इज़िल लखबीर, यकीनन उनका रब उस दिन उनकी खूब खबर लेगा। तो ये वो उसलूब जो मैंने आपसे कहा कि अरब कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातब है और उन्हें बात भी उसी अंदाज में समझाई जा रही है। जैसे कल जैसे मैंने आपसे वो आयत आपके सामने रखी थी कि हज़रत लुकमान अपने बेटे को वसीयत कर रहे हैं कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला, अल्लाह के साथ शरीक न ठहराना, इन शिर्क ला ज़ुल्म नज़ीम, यकीनन शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। अब इस बात को देखे अरब के हवाले से कुरान मजीद कितने खूबसूरत अंदाज में समझाता है। अरबी ज़ुबान में एक वर्ड आता है कितमीर, इसकी इराबी हालतें आप तीनों अल्हम्दुलिल्लाह लिख सकते हैं, कितमीरुन कितमीरन कितमीरन। तो बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं कि वल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह, वो जिन्हें तुम पुकारते हो अल्लाह को छोड़कर, ला यमलिकूना मिन कितमीर, वो तो कितमीर जितना भी इख्तियार नहीं रखते। अब कितमीर आप तर्जुमा देखेंगे कुरान मजीद में तो आपको मिलेगा ज़रा भी इख्तियार नहीं रखते, थोड़ा सा भी उनके पास इख्तियार नहीं है। लेकिन कितमीर को अगर आप समझें अरब की नज़र से, तो अरब का पसंदीदा फेवरेट और कसरत से मिलने वाला फल खजूर, खजूर की गुठली, और उस खजूर की गुठली पर जो आपको बारीक सी झिल्ली नज़र आती है, यानी आप खजूर खाते हैं और वो फेंक देते हैं, कभी और भी नहीं किया होगा आपने कि उसके ऊपर झिल्ली होती है, अगर करें तो आपको नजर आएगा वो जो झिल्ली है उसको अरबी ज़ुबान में कितमीर कहा जाता है। उसकी हैसियत क्या है? तो ये तो कितमीर जितना भी इख्तियार नहीं रखते। सूरतुल फुरकान में बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं वत्तखज़ू मिन दूनिही आलिहतन, इन्होंने उसे छोड़कर दूसरे माबूद बना लिए, ला यखलुकून शैयन, वो कोई चीज़ पैदा नहीं कर सकते, वहुम युखलकून, हालांकि वो खुद पैदा किए गए, वला यमलिकून ली अनफुसिहिम दर्रं वला नफअन, और वो अपने लिए अपनी जानों के लिए ना तो किसी ज़रर का ना किसी फ़ायदे का इख्तियार रखते हैं, वला यमलिकूना मौतन वला हयातन वला नुशूरा, और ना वो किसी मौत का ना ज़िंदगी का और ना दोबारा उठाए जाने का। तो ये उसलूब है कुरान मजीद का कि बात को किस अंदाज से समझाना है, ये आपको कसरत से इसमें मिलेगा। तो सबक हमारा चल रहा था इन्ना और फिर लामे ताकीद उसका असर, और ये एग्जांपल्स मैं समझता हूँ कि बेहतरीन एग्जांपल्स हैं। आपको सूरतुल आदियात में जब भी अब आप इस सूरतुल आदियात को सुनेंगे इन अल्फाज को सामने रखते तो इंशाल्लाह इनका कुछ ना कुछ असर जो है वो आपके सामने ज़रूर आएगा। इन्ना का आपको काम समझ में आ गया, मानी आपको पता है, काम इन्ना का क्या है, अमल क्या है, हमने इसे आमिल करार दिया, इसका अमल क्या है, ये अपने इस्म को नसब में लेके जाता है, खबर को कुछ नहीं कहता, ठीक है। अब जुमला इस्मिया का मुब्तदा और खबर इसके इस्म और खबर कहलाते हैं। अब अरबी ज़ुबान में पांच मज़ीद हरूफ ऐसे हैं जो इन्ना वाला काम ही करते हैं, वो भी इन्ना ही की तरह आमिल हैं, यानी वो भी अपने इस्म को हालत नसब में लेके जाएंगे और ख़बर को कुछ नहीं कहेंगे। अब चूँकि इन्ना पर हमने काफ़ी डिटेल से बात कर ली है तो बाकी जो हरूफ हैं पांच हरूफ इनका मैं आपको सिर्फ मानी और एक एक एग्जांपल देकर इस टॉपिक को मुकम्मल कर दूंगा, क्योंकि आपने सिर्फ काम ये करना है कि इन अल्फाज के इन हरूफ के मानी जहन में रखने और इनका असर आपके जहन में फौरी तौर पे आ जाना चाहिए कि ये भी इन्ना वाला काम ही करते हैं। पहला तो हमारा हो गया इन्ना, टोटल ये छह हरूफ हैं अरबी जुबान में, फिर इनका एक नाम भी है खास, वो मैं एंड पे रखूंगा आपके सामने, ठीक है, ताकि वो नाम हजम करना आपके लिए आसान हो। इन्ना इसके मानी बेशक या यकीनन, दूसरा हर्फ अन्ना, दोनों में फर्क क्या है, जेर ज़बर का फर्क है, इन्ना अन्ना, अन्ना के मानी भी बेशक या यकीनन के,
फिर सवाल पैदा होता है कि फ़र्क क्या है, अगर दोनों के मानी एक ही हैं तो फ़र्क क्या है। देखें, मैं कहता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मदुन रसूलुल्लाह। आपका जुमला इस्मिया, मुब्तदा और ख़बर। आप ताकीद पैदा करना चाहते हैं, ज़ोर डालना चाहते हैं, ठीक है, तो शुरू में इन्ना डालेंगे, इन्ना से क्या होगा, इन्ना मोहम्मदन रसूलुल्लाह। यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अब अगर ये दरमियान में आप लाना चाहते हैं किसी जुमले के, जैसे आप कहते हैं कि मैं गवाही देता हूं बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, तो जाहिर बात है उसके लिए आपको शुरू में कुछ ना कुछ वर्ब मिलेगा, अशहदु। अब यहां पर इन्ना इस्तेमाल नहीं होगा बल्कि अन्ना इस्तेमाल होगा। तो फर्क क्या हुआ, इन्ना जुमले के शुरू में आता है, अन्ना दरमियान में आता है, मानी दोनों के बेशक है। आप अजान में ये सुनते हैं ना अल्फाज, अशहदु अन्ना मोहम्मदन मोहम्मदन रसूल, मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। क्लियर हो गया। अगर एक चीज़ है, ये एडवांस चीज़ है, ये बहुत आगे जाके शायद आपको पता चलनी थी लेकिन यही एक जहन में अल्लाह ताला डाल दी, अगर आप लामे ताकीद लगाना चाहते हैं खबर पर, ठीक, तो उस सूरत में फिर अन्ना नहीं इस्तेमाल होगा, फिर वापस इन्ना आ जाता है। यानी अगर आप यहां पर लामे ताकीद दाखिल करना चाहते हैं तो फिर अन्ना नहीं होगा, फिर वापस इन्ना आ जाएगा, यानी लामे ताकीद इन्ना के साथ, ये एक फर्क है। सो तो मुनाफिकून की जो एग्जांपल्स की है उनको सामने रखें, इजा जाकल मुनाफिकून कालू नशहदु इन्ना काला रसूलुल्लाह। अब वहां देखें नशहदु के बाद इन्ना ही आ रहा है, क्यों आ रहा है, इसलिए कि खबर पर लामे ताकीद दाखिल करना मकसूद था। जब खबर पर आप लामे ताकीद दाखिल करना चाहते हैं तो फिर वापस इन्ना में उसे कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो ये वो चीज़ है। तीसरा हर्फ का अन्ना, ये हर्फ तशबीह और ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। तशबीह के लिए आपको याद है हमने एक हर्फ हर्फ जार भी पढ़ा था, काफ, याद है ना, हरूफ जारा में से पढ़ा था, तशबीह देने के लिए इस्तेमाल होता है। कशजरतिन तय्यिबतिन, एक पाकीज़ा दरख्त की मानिन की तरह। तो कान्ना भी तशबीह के लिए इस्तेमाल होता है लेकिन इसमें ताकीद ज़्यादा होती है उसके ज़रिए से, और इसके लिए हम उर्दू में लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं गोया के, ठीक है। आप कहते हैं जैद शेर है, ज़ैदुन असद, उसकी बहादुरी गोया के जैद शेर है, ठीक। अब गोया के लिए आप इसके शुरू में कान्ना लगाएंगे, तो काम क्या करेगा, कान्ना ब्रैकेट खुलेगी, इसने अपने इस्म को हालत नसब में लेके जाना है, का अन्ना ज़ैदन असदुन, गोया के जैद शेर है। अगर किसी जुमले में अंता आ जाए, खबर नहीं मैं लिख रहा, इसके शुरू में आप कान्ना लगाना चाहते हैं, तो कान्ना अंता के साथ मिलकर क्या बनेगा, कान्ना का, कान्ना का गोया के तू, ये तर्जुमा होगा। इसलिए वो जो आपने हदीस मशहूर सुनी हुई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब जिब्रील अलैहि सलाम ने मुख्तलिफ सवालात पूछे थे, उसमें एक सवाल उन्होंने पूछा था, तीसरा सवाल कि मल एहसान या रसूलुल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसान क्या है। पहले आपने इस्लाम के बारे में पूछा, आपसे उन्होंने जवाब दिया, फिर
ईमान के बारे में पूछा, आप सब ने जवाब दिया, फिर उन्होंने एहसान के बारे में पूछा कि एहसान क्या है अल्लाह के रसूल से सब, तो आप सब ने फरमाया कि अनताबुद अल्लाह का अन्ना का तरा हो, तो अल्लाह की बंदगी करे गोया के तू उसे देखता है। फ़ैलम तकुन तो राहू फ़ैन्ना हु यराक, अगर ये कैफियत हासिल नहीं होती तो कम अज़ कम ये एहसास ज़रूर होना चाहिए कि वो तुझको देखता है। उसी रिवायत में अल्फाज हैं अनताम अला लिल्लाह का अन्ना का तरा हो, तो अल्लाह के लिए अमल इस तरह करे गोया के तू उसको देखता है। फ़ैलम तकुन तो राहू फ़ैन्ना हु यराक, तीसरी रिवायत में अल्फाज हैं अनतख्श अल्लाह का अन्ना का तरा हो, तो अल्लाह से डरे इस तरह गोया के तू उसको देखता है। फ़ैलम तकुन तो राहू फ़ैन्ना हु यराक, अगर ये कैफियत नहीं हासिल होती तो ये इंसान को एहसास ज़रूर होना चाहिए कि वो तो तुझको देखता है। तो कान्ना गोया के, ठीक, कान्ना हुम बुनियानुम मरसूसुन, गोया के वो सीसा पिलाई हुई दीवार है। चौथा हर्फ है हमारा लाकिन्ना, ये उर्दू में आप देखें तो बिल्कुल उर्दू का एक लफ्ज है, उससे मिलता जुलता है, लेकिन, ठीक, लाकिन्ना लेकिन के मानी में इस्तेमाल होता है। आप कहते हैं जैद आलिम है अरबी क्या होगी इसकी, जैदुन आलिमुन, लेकिन उसका बेटा जाहिल है, अब लेकिन को जरा छोड़ दे, उसका बेटा जाहिल है, इसकी अरबी कर ले इब्नुहु जाहिलुन, इब्नुहु जाहिलुन। अब आप कहना चाहते हैं लेकिन उसका बेटा जाहिल है, इसके शुरू में आप लाकिन्ना लगा दे, ब्रैकेट खोले, क्या करेगा लाकिन्ना, अपने इस्म को हालत नसब में लेके जाएगा, क्या बन जाएगा इब्नुहु, क्या बन जाएगा इब्नहु, मुरकब इजाफे में मुजाफ हालत नसब में चला जाएगा। अच्छा, अब इब्नून का हमजा मैंने आपको बताया था हमजतुल वसल होता है, याद है ना, ला तजुलू कदम अबनी आदम यौमल कयामत, लिहाजा जब इसे पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे तो लिखने में रहेगा, पढ़ने में नहीं आएगा, जैदुन आलिमुन लाकिन नबनहु जाहिलुन, लेकिन उसका बेटा जाहिल है। आपने सिर्फ करना यह है कि जो हरूफ में आपको लिखवा रहा हूं, अल्फाज आपको बता रहा हूं, इनके मानी आपने जहन में रखने, दूसरे असर आपको इनका पता है कि ये अपने इस्म को हालत नसब में लेके जाते हैं। इस तरह एक एग्जाम्पल और कर लेते हैं, जैद गनी है, अमीर है, तो जहन में आता है हो सकता है फिर वो खर्च करने वाला भी हो, लेकिन वो बखील है। हाँ जी, वो बखील है कि अरबी क्या होगी, हुआ बखीलुन, इसके शुरू में आप लाकिन्ना इस्तेमाल करेंगे, तो लाकिन्ना हुआ के साथ मिलकर क्या बनेगा, लाकिन्ना हु बखीलुन। एग्जाम्पल्स में साथ साथ एक ज़मीर की भी रख रहा हूँ ताकि वो हालत नसब वाले ज़मायर का चार्ट जो है वो आपके जहन से उछल रहा हो, ठीक है, ज़ैदुन गनीयुन लाकिन्ना हु बखीलुन, लेकिन वो बखील है, सही नहीं है। पांचवा हर्फ है हमारा लेता, ये तमन्ना के लिए इस्तेमाल होता है, काश इन माना में आएगा। आप कहते हैं काश सेहत दायमी होती, काश सेहत दायमी हो, सेहत दायमी तो नहीं है ना, तो आप इसके लिए सिंपल पहले जुमला बनाएंगे, सेहत दायमी है
क्या बनेगा जुमला? अस्सेहतु, अब ये मुफ्तदा आपका मोनस है लिहाजा की खबर भी मोनस आएगी, ध्यान में रखिएगा। दाइमतुन, अस्सेहतु दाइमतुन, काश सेहत दायमी हो। इसके शुरू में आप लईता लगाएंगे, ब्रैकेट खुलेगी, मुब्तदा हालत रस्म में चला जाएगा, और हमज़तुल वस्ल, ये पॉइंट आपने लाजमी ज़हन में रखना है, लईतस सेहता दायमातुन, काश सेहत दायमी हो। एक जुमला है, अल इस्लामु गालिबुन, जुमला तर्जुमा क्या इसका? इस्लाम गालिब है। जुमला ठीक है, ये इसमें कोई गलती तो नहीं ना, ग्रामेटिकली कोई गलती नहीं है। आपको मुब्तदा, आपकी खबर, मारफा, नकरा, रफा, रफा जिन सदद में खबर, उसके मुताबिक ग्रामेटिकली जुमला बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकली जुमला ठीक नहीं है। मुझे इस्लाम गालिब है, तो सही जुमला क्या होगा? लैतल इस्लाम गालिबुन, काश इस्लाम गालिब हो। वो गालिब कौन होता है? बताए, फला रंग फला पर गालिब है, जो नजर आता है, जो ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है, वो होता है गालिब। इस्लाम गालिब है, फिर बात अपने से जायजा लें, अपने ऊपर देखें गालिब है, अपने घर पे देखें, अपने शहर में देखें, अपने मुल्क में देखें, इस दुनिया में देखें, इस्लाम गालिब नहीं है। इस्लाम गालिब था, हुजूर सल्लम ने उसे गालिब कर कर दिखाया था। हुजूर सल्लम का मकसद बेसत क्या था? हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक्की लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, वही है जिसने अपने रसूल सल्लम को भेजा अलहुदा के साथ, द गाइडेंस कुरान मजीद, व दीनिल हक्की, और हक दीन के साथ, क्यों? ताकि वो उसको गालिब कर दे तमाम अदियान पर। तो लईतल इस्लामा गालिबुन, काश इस्लाम गालिब हो। ज़मीर के साथ भी एग्जांपल आपके सामने रख देता हूं ताकि लईता आपको हमेशा याद रहे। अना, लईता साथ इस्तेमाल होगा, हाँ जी, लईता अना चेंज हो जाएगा याए मुतकल्लिम में, याए मुतकल्लिम की डिमांड ज़ेर हर्फ है, कभी इस्म जैसा बिहेव करता है, कुछ अड़ जाते हैं, अड़ गया क्या होगा, कौन आएगा? नून साहब आएंगे, नून साहब आए, लैतनी, यौमा यनज़ुरुल मरु मा कद्दमत यदाहू, उस दिन आदमी देखेगा जो उसके दोनों हाथों ने आगे भेजा, वयकूलुल काफिरु, और काफिर क्या कहेगा? या लईतनी कुंत तुराबा, ए काश मैं मट्टी होता, लईता नी काश मैं, ठीक हो गया। तो ज़मीर के साथ भी एग्जांपल आपके सामने आ, छठा हर्फ है हमारा लाला, ये उम्मीद के लिए, तवक्को के लिए और अंदेशे के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसका तर्जुमा हम शायद और ताके के साथ आपको कुरान मजीद में मिलेगा। और अंदेशा है इन माने में भी इस्तेमाल होता है। एग्जांपल आपके सामने अभी मैं रखता हूँ, पहले सादा एग्जांपल रख ले। आप कहते हैं जैद सच्चा है, जैदुन सादिकुन, जैद सच्चा है,
आप कहते हैं शायद जैद सच्चा हो, लल्ला का इस्तेमाल करेंगे शुरू में। ब्रैकेट खुलेगी, क्या होगा? लाल्ला जैदन सादिकुन, उम्मीद का मफहूम भी हो सकता है, उम्मीद है जैद सच्चा है, शायद जैद सच्चा हो। तो एग्जांपल आपको मिलेगी लाल्ला की जमीर के साथ, एग्जांपल रखता हूं अंता, लाला प्लस अंता क्या बन जाएगा? लाला का सुरकाहों में अल्फाज है, लाला का बाखियन नफ्सा का अला आसारिहिम, अंदेशा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हलाक कर डालेंगे अपनी जान को इनके पीछे। इल्लम युमिनु बिहाजल हदीसी असफा, गम के मारे कि ये उस पर ईमान क्यों नहीं ला रहे। लाल्ला का बाखी उन नफ्सा का, ठीक है, आप अंदेशा है, यानी अब यहां पर उम्मीद है या तवक्को के माना भी नहीं आ रहा, वो जो मैंने मफहूम दिया ना आपको कि तवक्को के मानी में होता है, उम्मीद के मानी में और अंदेशा के मानी में भी इस्तेमाल होता है। अंदेशा है कि या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनके पीछे अपने आप को हलाक कर डालेंगे कि ये इस कुरान पर ईमान क्यों नहीं ला रहे। आप कि जाहिर बात है वो ख्वाहिश होती थी कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूँ और कुरान बरहक है, तो ये क्यों नहीं मान रहे उस पर? तो ये था गोया कि आप अपनी जान को हलाक कर देंगे, आप मार डालेंगे अपने आप को, ये अंदेशा। ये थे आपके जी कुरान मजीद में अल्फाज हैं लाल्लकुम तुफलिहून, लाल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए, ठीक है, इस तरह के अल्फाज आप पढ़ते हैं। तो इन हरूफ का इस्तेमाल एक एक एग्जाम्पल सादी मैंने आपके सामने रख दी, आपने याद करना क्या है इन हरूफ के मानी जो आपके सामने आ चुके हैं, और अमल आपको इनका पता है कि सब आमिल है, ये अपने इस्म को हालत नसब में ले जाते हैं और खबर को ये कुछ नहीं करते। अब अगर मैं आपको इन हरूफ का नाम बताऊं तो याद रखना मुश्किल नहीं होगा। इन हरूफ को अरबी ग्रामर में कहा जाता है हरूफ मुशब्बह बिल फेल, हम शुरू करते ना कि आज हम हरूफ मुशब्बा बिल फेल पढ़ेंगे, तो 5 मिनट तो आपके वो हरूफ मुशब्बा बिल फेल के चक्कर में रहने थे कि पता नहीं वो क्या बला है। तो वो ये है, 6 हरूफ है, नाम इनका हरूफ मुशब्बा बिल फेल है, या इनको कहा जाता है इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें। हर्फ अरबी ज़ुबान में मुअन्नस होते हैं, लिहाजा फिर इन्ना व अखवातुहा, इन्ना और उसकी बहनें, ये उसकी बहनें, ये पूरी फैमिली है एक 6 बहनों की, ठीक है, उनका नाम है हरूफ मुशब्बह बिल फेल, यानी फेल से मुशाबहत रखने वाले हरूफ। इनकी मुशाबहत फेल की तरह है, अभी जो कि फेल नहीं पढ़ा आपने इसलिए आपको समझ में नहीं आएगी, शक्लन भी कुछ फेल जैसे हैं ये, ठीक है, ये शक्लन आपको फेल जैसे लगेंगे। वैसे एक बड़ी खूबसूरत एक आप कह लें कि एग्जाम्पल देते हैं, अरबी की बड़ी खूबसूरत किताब है मौलवी अब्दुस्तार साहब की मरहूम, बहुत काम हुआ है अरबी के हवाले से, अरबी का मुअल्लिम, 4 हिस्सों पर मुश्तमिल किताब है, मैं चाहूँगा कि आप उसका मुताला ज़रूर करें, लेकिन ये कोर्स मुकम्मल करने के बाद, ठीक, अरबी का मुअल्लिम, उसमें उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत एग्जांपल दिया हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल के हवाले से। वो कहते हैं कि आप इसे पहचानें के गलतियाँ क्या है, और आप भी, मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला जो कुछ हमने हरूफ मुशब्बह बिल फेल के बारे में पढ़ा है, अब मैं ये नहीं कहूँगा कि इन्ना अन्ना का अन्ना, मैं हरूफ मुशब्बह बिल फेल टर्म इस्तेमाल किया करूँगा, तो उसके हवाले से एक जुमले में आप गलतियाँ निकाल सकते हैं, आप इस काबिल हो चुके हैं जिस लेवल पर आप हैं, यानी आपने इस्म का जितना पोर्शन पढ़ लिया है। जुमला एक, अन्ना ज़ैदुन करीमिन, आपने अल्हम्दुलिल्लाह इराब भी पढ़ लिया है, आपको आमिलों का भी पता चल गया है कौन सा हर्फ क्या तब्दील लाता है, जुमला इस्मिया के जो 2 हिस्से हैं उनकी
क्या क्या हैसियत होती है, सब चीज़ें आपको बताएं। आप ज़रा सोचिए तसल्ली से, इस जुमले में तीन गलतियाँ हैं। ये तीन गलतियाँ क्या है इसमें? ये पहली गलती, हमने पढ़ा है कि इन्ना शुरू में आता है, अन्ना शुरू में नहीं आता। ठीक है, चलिए माशाल्लाह, ये असल में होना चाहिए था इन्ना, पहली गलती। चले फिर जहन में आया कि शायद एक्सेप्शन हो, अभी हम तो सीखी है, अभी सीख रहे हैं, कभी शुरू में भी आ जाता हो। ठीक, तो चले कम अज़ कम उसका इस्म तो हालत नसब में होना चाहिए ना, वो भी हालत नसब में नहीं है, वो हालत रफा में, दूसरी हालत ही निकल गई। ठीक है, यानी ज़ैदन होना चाहिए उसूलन। तीसरी गलती कि शायद कोई ऐसा भी अरबी ज़ुबान में उसलूब, अरब है ना ज़ुबान है उनकी, जो मर्ज़ी करते रहे वो, शायद कभी वो इन्ना के बाद हालत रफ़ा में बोल देते हो। लेकिन चले ख़बर तो रफ़ा में होती है, ये तो ख़बर भी जर में आई हुई है। ठीक है, तो तीसरी गलती हो गई। करीम इनकी ये गलतियाँ आपने निकाली, इसको बल्कि मैं उसी हिसाब से रखता हूँ, रफ़ा में रखता हूँ इसको, ताकि पता चले कि हमारा इल्म हमें ये कहता है कि इन्ना शुरू में होना चाहिए, उसका इस्म हालत नसब में होना चाहिए, खबर हालत रफ़ा में होनी चाहिए। माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपने इस जुमले में से, अरबी जुमले में से गलतियाँ निकालनी शुरू कर दी, माशाल्लाह। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हरूफ मुशब्बा बिल फेल है। हरूफ मुशब्बा बिल फेल का मानी है कि फेल से मुशाबहत रखने वाले हरूफ, तो जुमला 100% सही है। क्यों? इसलिए कि ये जो अन्ना यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है ना, ये वाला अन्ना नहीं है, ये अन्ना दर हकीकत फेल है। क्योंकि अभी फेल नहीं पड़ा, मैंने कहा आपको मज़ा नहीं आएगा, लेकिन कम से कम एक दिलचस्पी पैदा होती है इस हवाले से। ये अन्ना असल में अन्ना ना था। मैंने आपको एक दिन बताया था कि जब भी दो हरूफ आते हैं तो अरब आमतौर पर उनको मर्ज कर देता है। ठीक है, तो उससे ये बन गया अन्ना। अन्ना के मानी होते हैं मुंह से दर्द वाली आवाज निकालना, क्राह जिसे हम कहते हैं ना, वो निकालना, इसके मानी होते हैं अन्ना के। अब फाइल किसी भी फेल का हालत रफा में होता है, तो यहां ज़ैदुन जो आया ये अन्ना का फाइल है, ज़ैद ने आवाज निकाली। रीमुन अरबी जुबान में कहते हैं हिरन को, हिरन रीमुन। हुरूफ जारा आपने पढ़े थे, उसमें एक हर्फ था काफ, काफ था ना की तरह, जब इसके शुरू में ये लगेगा तो रीमुन हालत जर में चला जाएगा, तो ये बन गया करीम, हिरन की तरह। जैद ने हिरन जैसी आवाज निकाली, जैद ने हिरन की तरह आवाज निकाली। तो ये जुमला अपनी जगह सही था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप जिस जगह बैठे हैं उस एतबार से बिल्कुल ठीक था, क्या यह जुमला गलत है और इसमें ये गलती है। ये थे हमारे हरूफ मुशब्बा बिल फेल। हरूफ मुशब्बा बिल फेल का असर क्या होता है? जुमला इसमें के शुरू में आते हैं, इस्म को हालत नसब देते हैं, खबर को कुछ नहीं कहते। आप चाहते हैं कि ये अपना असर ना करें, आमिल का असर रोकने की कोशिश भी की जाती है, आपको पता है बहुत तरीके हैं। तो इन का असर रोकने का एक तरीका, मानी इनके बरकरार रहेंगे लेकिन इनका जो असर है कि ये मुब्तदा को हालत नसब में नहीं लेके जाएंगे, वो हम ख़त्म करना चाहते हैं। तो इन हरूफ के बाद माँ इस लफ्ज़ का इजाफा कर दिया जाता है, इस माँ को ग्रामर की इस्तिलाह में माए काफा कहा जाता है, अमल या असर रोक देने वाली माँ। ठीक है, आप इनका असर ख़त्म करना चाहते हैं तो इन हरूफ के बाद माँ का इस्तेमाल कर लें। कुरान मजीद में आपको जो मिलेगा कसरत से इस्तेमाल, वो इन्ना के साथ या अन्ना के साथ मिलेगा। ठीक,
जैसे कि एग्जांपल मैं उनको आपके सामने उनकी ही रखूंगा, इन्नमा और अन्नमा। बड़ी खूबसूरत एग्जांपल्स है, कुरान मजीद से एग्जांपल्स रखता हूं। मोमिन भाई हैं, अल मोमिनूना इख्वतुन, तमाम मोमिन भाई हैं। इन्ना आप दाखिल करते हैं इसके शुरू में, इन्ना ने क्या करना है, मुब्तदा को नसब देनी है, तो क्या बन जाएगा, इन्नल मुमिनीना इख्वातुन, इन्नल मुमिनीना इख्वातुन, इन्ना का काम पूरा। आप चाहते हैं इन्ना का असर खत्म करें तो क्या करेंगे, इन्ना के साथ आप मा लगाएंगे, इन्नमा। अब वो जो मुब्तदा था हालत नसब में गया, वो वापस हालत रफा में आ जाएगा, क्या बन जाएगा, इन्नमल मुमिनूना इख्वा। ये आप कहते हैं कि ताकीद बढ़ जाती है, इन्नमा का अन्नमा का तर्जुमा आपको नहीं मिलेगा, इसका कहते हैं तर्जुमा पॉसिबल ही नहीं है उर्दू जुबान में, यानी कुछ नहीं सिवाय इसके के कुछ इस किस्म का तर्जुमा जो है वो किया जाता है, यानी ताकीद जो है वो बढ़ जाती है, असर ख़त्म हो जाता है, इराबी असर ख़त्म हो जाता है। इन्नमल मुमिनूना इख्वातुन, मोमिन तो भाई भाई हैं, यानी ये तो का लफ्ज़ बीच में फिर हम उर्दू मुहावरे में इस्तेमाल करते हैं। तो आपने देखा कि अल मोमिनूना वापस हालत रफा में आ गया उस माए काफा की वजह से। एक हदीस की एग्जांपल भी आपके सामने रख देता हूँ, बड़ी मशहूर हदीस है, अल आमालू बिन नियाती, आमाल नियतों के साथ है, ऐसे ही है ना, आमाल आपके जो है उनका इन्हिसार किस पर है, नियतों पर। अल आमालु बिन नियात, आप इस जुमले के शुरू में इन्ना दाखिल करना चाहते हैं, दाखिल करें, अल आमालु किस हालत में चला जाएगा नसब में, इन्नल आमाला बिन नियात, मा लगा दे साथ, इन्नमल आमालु बिन नियात, आमाल तो नियतों के साथ है। तो आपको कुरान मजीद में इन्नमा अन्नमा नजर आए, एलमू अन्नमल हयातु दुनिया लायबुन व लहवुन व जीनतुन व तफाखुरुन बैनकुम व तकासुरुन फिल अम्वाली वल औलाद। तो अन्नमा आपको एग्जांपल उसकी भी साथ मिल गई, ठीक हो गया। तो ये माए काफा इन हुरूफ का और उसमें से जो कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए कसरत से वो इन्ना और अन्ना के साथ इस्तेमाल है इसका, ये इन हुरूफ का अमल रोक देने के लिए इस्तेमाल होती है। और भी एग्जांपल्स हैं, वाइज़ा कीला लहुम ला तुफ्सिदु फिल अर्दी, जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, कालू तो क्या कहते हैं, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, नहनु मुस्लिहूना, सिंपल जुमला आपका, हम इस्लाह करने वाले हैं, नाहनु मुस्लिहूना, इन्ना लगाएंगे तो इन्ना मुस्लिहूना, वो नाहनु, इन्ना प्लस नाहनु इज इक्वल टू इन्ना, मा बीज में आ गया तो वो वापस नाहनु ज़मीर हालत रफा वाली इस्तेमाल होगी, इन्नमा नाहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। तो ये एग्जांपल्स आपको कुरान मजीद में कसरत से मिलेंगे। अब मैं जुमला लिख रहा हूँ आपके सामने, अरेबिक जुमला, आपने इसको ट्रांसलेट करना है। कुरान मजीद की आयत के हवाले से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम
हज़रत मरियम सलामुन अलैहा के पास आए हैं। उस वक्त उनके दरमियान जो मुकालमा हुआ है उसका एक हिस्सा आपके सामने रखता हूँ, वो सिचुएशन बाद में क्लियर करता हूँ। उन्होंने बात की है कि अना रसूल रब्बी की, क्या तर्जुमा होगा, मैं तेरे रब का भेजा हुआ हूँ, मैं तेरे रब का रसूल, रसूल के बुनियादी माना तो भेजा हुआ कि है ना, ठीक है, मैं तेरे रब का भेजा हुआ हूँ। अब देखें बड़ी खूबसूरत चीज़ आपको नजर आएगी, रब्बी की किस लिए इस्तेमाल हुआ, मरियम सलामुन अलैहा के लिए, मुअन्नस थी ना, तो अना रसूलु रब्बी की, मैं तेरे रब का भेजा हुआ हूँ। अगर मुजक्कर होता वहाँ तो क्या कहते, अना रसूलु रब्बी का, मैं तेरे रब का भेजा हुआ हूँ। उर्दू में हम तेरा रब का भेजा हुआ मुजक्कर मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल करते हैं, अरबी जुबान बताएगी कहाँ पर मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हुआ, अना रसूलु रब्बी की, मैं तेरे रब का भेजा हुआ। इसके शुरू में ना लगाएं, हमने पढ़ा इन्ना प्लस अना इज इक्वल टू इन्नी या इन्ननी, इन्नी रसूलु रब्बी की। मा लाए इन्ना मा, अब वो जो आपकी जमीर थी वो वापस हालत रफा में आ जाएगी, इन्ना मा अना रसूलु रब्बी की, वस्कुर फिल किताब मरियम इज़िन तबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्किया फत्तखज़त मिन दूनी ही, उन्होंने फिर एक आड़ कर ली हिजाबन, फअरसलना इलैहा, तो हमने भेजा उसकी तरफ, इलैहा उस मुअन्नस की तरफ, रूहना अपनी रूह को, मुराद जिब्रील अलैहिस्सलाम है, फतमस्सला लहा बशरन सविया, तो उन्होंने यानी उस रसूल ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनके लिए एक मुकम्मल बशर की शक्ल इख्तियार की, इस शक्ल में उनके सामने आए। कालत, जब उन्होंने देखा उन्हें, कालत इन्नी आउजू बिर रहमान मिनका, मैं रहमान की पना में आती हूँ तुझसे, इन कुंता तकिया, अगर तू अल्लाह से डरने वाला है। उस पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया काला इन्नमा अना रसूलु रब्बी की, मैं तो तेरे रब का भेजा हुआ हूँ, क्यों, अहबाला की गुलामन ज़किया, ताकि मैं तुझे एक पाकीज़ा लड़का अदा करूँ। फिर वहाँ फिर उनका पूरा मकालमा चला है, कालत अन्ना यकून ली गुलामन, मेरे यहाँ लड़का क्यों कर होगा, वलम यमससनी बशरुन, ना तो मुझे किसी बशर ने छुआ, वलम अकू बगिया, और ना मैं कोई बदकिरदार औरत हूँ। काला कज़ाली की, उसने कहा कि ऐसा ही होगा, काला रब्बू की, तेरे रब ने कहा है, हुआ लैया हैयिनुन, और ऐसा करना मुझ पर आसान है, ठीक है, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल है, अल्लाह ताला वसाइल का पाबंद या मोहताज नहीं है, ठीक है, हमारे लिए ये चीज़ें होती हैं, और ये आप कह लें कि घर की आदत बातें मौजदात कहलाती हैं। तो इन्नमा अना रसूलु रब्बी की, फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नसीहत कीजिए, आप तो नसीहत करने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं कि उर्दू में हम तो के साथ इसका आमतौर पे तर्जुमा करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी उसमें आपको एक ताकीद ज़्यादा मिलती है, लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आप उन पर दारोगा हरगिज़ नहीं है। तो इस तरह की एग्जांपल्स आप कुरान मजीद में और भी मिलेंगी। अब काम आपने सिर्फ ये करना है, हम पहचान कर रहे हैं, हमारा तरीक़ाकार ये है कि पहचान हम करते रहें। आपके सामने हरूफ मुशब्बा बिल फेल, आपके पास इनके मानी हैं, आपको इनका असर पता है, आप इनके इस्म और इनकी खबर से वाकिफ़ हैं, ठीक है, बस ये आपने पहचान करनी है। इंशाल्लाह ताला आगे चलते चलते रास्ते खुलते जाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ करते रहें कि रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।